हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे हिचकी के इलाज के बारे में। कई लोगों को हिचकी से बहुत प्रॉब्लम होती है। जैसे ही हम खाना खा के हटते हैं तो हमें हिचकी आनी शुरू हो जाती है। छोटे बच्चों को लाइक बॉर्न बेबी जो होते हैं उनको भी हिचकी बहुत ज़्यादा लगती है। तो आज इसका हम घरेलू उपचार देखते हैं। अगर हिचकियाँ ज़ोर ज़ोर से आ रही हों तो उसी समय ध्यान किसी अन्य विषय पर लगा लें, हिचकी आना बंद हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपको हिचकी आती है तो एक गिलास पानी में चुटकी भर सोडा डालकर पीने से हिचकी जो है वो ठीक हो जाएगी। मूली के 5-6 पत्ते खाने से हिचकी आना बंद हो जाती है। इसके अलावा प्याज को काट कर धोकर और थोड़ा सा नमक मिलाकर खाने से भी हिचकी में आराम मिलेगा। गर्म दूध पीने से भी हिचकी जो है वो रुक जाती है। तो गर्म दूध लें, पानी में नींबू का रस और शहद मिलाकर पीने से हिचकी आना बंद हो जाती है। तो ये थे हिचकी आने के घरेलू उपचार। इससे आपकी हिचकी बिल्कुल बंद हो जाएगी। तो इसे यूज़ करके ज़रूर देखें। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, यहाँ पे पूछ सकते हैं। मेरी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिए। थैंक यू सो मच। बाय बाय।